तो दोस्तों आज अपनी वॉशिंग मशीन की क्लीनिंग करने आया हूँ। बहुत बीवी के मना करने के बाद वो कह रही कि रहने दो कभी कुछ ख़राब ना हो जाए। हालांकि मैंने बहुत सोशल मीडिया पे भी देखा हुआ है। ये देखिए इसका कवर खोला है और अब आपको दिखाता हूँ। ये इसको यहाँ से निकाल लेंगे। अब आप देख सकते हैं नीचे गंदगी, और अब असली गंदगी आएगी। ये देखिए, ये देखिए। आप लोग भी अपनी वॉशिंग मशीन को जल्द से जल्द क्लीन करा करें, नहीं तो ऐसे ही कचरा भर जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।